ओम सभी को सादर नमस्ते मित्रों, मैं योगाचार्य देवव्रत आर्य। आज की इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ सर्दी खांसी और नज़ला के बारे में। किसी को अगर सर्दी खांसी नज़ला है तो उसकी एक्यूप्रेशर की मदद से किस तरह से ठीक कर सकते हैं। आइए चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। ये दोनों हाथ हैं, दोनों उंगली हैं और दोनों हाथ। इन दोनों हाथों में मध्यमा और अनामिका उंगली, इन दोनों उंगलियों को प्रेस करना है और मैं बताता हूँ। चलिए जानते हैं। इस तरह से प्रेस करेंगे सुबह शाम 5 मिनट खाली पेट, दोनों इस तरह से देख सकते हैं आप। ऐसे इसी हाथ में, दोनों हाथों में सेम पॉइंट है। यही सर्दी खांसी नज़ला जुकाम, गला ख़राब हो जाता है तो ये पॉइंट डालना है। इस तरह से थायराइड या गला